हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल बायोलॉजी साइंस फार्मा में। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे जेडेक्स कफ सिरप के क्या यूजेस होते हैं। तो जेडेक्स कफ सिरप का उपयोग ड्राई खांसी यानी कि सूखी खांसी में किया जाता है। जिस खांसी में आपको बलगम या कफ नहीं आता उसे हम सूखी खांसी कहते हैं। इसका यूज किया जाता है रनी नोज, वाटरी आइज जैसे कि एलर्जी वगैरह होती है उसमें इसका यूज किया जाता है। अब बात करें कि जेडेक्स कफ सिरप कैसे काम करती है, तो जेडेक्स कफ सिरप में दो मेडिसिन होती हैं। पहली क्लोरफेनिरामाइन मैलिएट एंड डेक्स्ट्रामेथोर्फेन हाइड्रोब्रोमाइड होती है। जो डेक्स्ट्रामेथोर्फेन हाइड्रोब्रोमाइड होता है ये आपके ड्राई कफ को सप्रेस करके उसको रोकता है। अब बात करें कि इसमें जो आपका क्लोरफेनिरामाइन मैलिट होता है वो एक एंटी एलर्जिक सब्सटेंस होता है जो हिस्टामिन को रिलीज होने से रोकती है और आपको एलर्जी या खांसी नहीं होने देती है और कफ सेंटर को सप्रेस कर देती है।